Good afternoon, everyone. I request all to join your hands and close your eyes for Saraswati Vandana. तुषारहार धवला या शुभ्रवत्सविता या वीणावरदण्ड मन्दितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माश्रुतशङ्करप्रभृत् देवैः सदा वन्दिता मां पातु सरस्वती भगवति निःशेषजाज्ञापः शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमा माद्यां जगद्व्यापिनी वीणा पुस्तकधारिणी मभयदा ज्ञान्धकारापः हस्ते स्फटिकमालिकां विदधति पद्मासने संस्थिता वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिं प्रदां शारदाम् प्रदां शारदा कोटिं प्रदां शारदा कोटिं प्रदां शारदा आप सबके दर्शन शुभ May I request principal sir to welcome our guest sir. वेरी गुड आफ्टरनून. आई वॉज ट्राइंग टू कनेक्ट. सभी को नमस्कार. एक्चुअली आई थिंक आई हैव जॉइंड ओनली एज एन अटेंडी, सो थैंक यू फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी. एंड दिलीप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है. जी सर, आपकी इजाजत सर, आगे कार्यवाही शुरू करें. बिल्कुल शुरू करें. जी जी Yoga is a light which once lit will never dim. The better a practice, the brighter a flame. A very warm welcome to our esteemed guest, Mr. Dalip Jutsi, respected director sir, principal sir, HM middle section, primary section, pre-primary section, teachers, and my dear friends. Today, my friend Namit and I, Shubham, feel privileged to welcome you all to the International Yoga Day celebration. Yoga signifies life. It has been an integral part of the Indian culture for 15,000 years. So, 2014, India proposed 21st June to the United Nations as International Yoga Day, and all 177 countries passed the resolution unanimously. Since then, 21st June, being the longest day of the year, is celebrated as Yoga Day. Good afternoon all. We are honored to have you all with us. We didn't have health insurance in older times, but yoga is a practice which gives health assurance with zero spending. The term yoga is derived from Sanskrit word yuj, which means unite body and mind. By the way, Shubham, is it called yog or yoga? The actual Sanskrit word is yog, but people also pronounce it as yoga. So, both the ways are fine. It is rightly said in Sanskrit that Vyamata Labhate Swastham Dirghayusham Balam Sukham Arogyam Paramam Bhagyam Swastham Sarvarth Sadhanam. Arthat, Vyayam se Swasth, Lambi Ayu, Bal aur Sukh ki Prapti hoti hai. Nirogi hona Param Bhagya hai. और स्वास्थ्य से अन्य सभी कार्य सिद्ध होते हैं. थैंक यू नमित फॉर सच एन इंस्पिरेशनल थॉट. ह्यूमन वेलबीइंग इज नॉट इन हेवन, इट इज
within us. Yoga is one form of lighting up our consciousness. A man who has influenced the whole world positively with his teachings, Sadhguru. He himself describes the importance of yoga. Let's see how he spreads the light of yoga. The coming year is a historic event in many ways. The United Nations has declared the World International Yoga Day. Over 15,000 years ago, since Adiyogi, many things have happened in terms of propagating yoga, in terms of reaching out. Many administrations in the form of kings took to yoga. For the first time, the head of a major nation on the planet is talking about yoga in public, in international fora. And I invite him to address the assembly, Mr. Prime Minister. योग केवल व्यायाम भर न होकर अपने आप से तथा विश्व व प्रकृति के साथ तादात्म्य को प्राप्त करने का माध्यम है. This could be a kind of a foundation stone to make scientific approach to the inner well-being of the human being. Worldwide thing that if you want to be well, you don't have to seek heaven's help. You can turn inward and fix it. This is the message when you say there is a International Yoga Day, this is what it means. The world is beginning to accept human well-being is not in heaven, it's within us. It's a tremendous step for the world, and for the first time, 177 countries get together to pass a resolution. Never before in the history of United Nations, 177 countries have voted for anything. I want you to understand, this is lived for over 15,000 years without any kind of one organization pushing it or forcing it. Simply because of its efficacy, because it works, it's lived. Today, nearly 2 billion people on the planet are doing some form of yoga. I'm not happy with that. I want the 7.2 billion people to do some form of yoga, because in the last 100 years, we have ripped the planet apart, but we are nowhere near well-being. If human well-being has to happen, the only and only way is one has to turn inward. There is really no other way, because pain and pleasure happens from within you. Joy and misery happens from within you. The very light and darkness happens within you. The only space where you generate experience is within. If you don't turn inward, fixing your well-being on this planet is out of question. Today, we have the necessary resource, capability and technology to address every human problem on the planet. Never before was this possible. Only thing that's missing is an inclusive consciousness of human beings. And this is what yoga can do, beyond religion, beyond belief systems, beyond caste, creed, race, nationality. People can experience a deep sense of unity within themselves, which is what the world needs. This is a momentous step that humanity is taking. It is time the world turns inward for their well-being, not up, not out, in. In is the only way out. If you want well-being, in is the only way out. Wow, what a wonderful learning. We all Yalconites have imbibed yoga practices with the help of our teachers. Respected sports teachers, you have guided us in many well-being periods and health and fitness classes. We thank you for this guidance. Your hard work is our learning. Let's see how we follow it in our everyday life to keep us healthy in this video.
Wow, it was wonderful to see all Ilconites to perform yoga. Yoga is not about exercise, but to discover the sense of oneness with ourselves, the world and nature. Our esteemed guest, Mr. Dalip Joshi, was a yoga teacher of Ilcon Public School. He was awarded the Yoga Ratna in Vishwa Yoga Conference held at New Delhi. He also imparted yoga training to the Tihar Jail inmates. I would like to invite Mr. Dalip Joshi to bless us with his thoughts. Respected Director, Ilcon Schools, Mr. Ashok Kumar Pandeji, respected Principal, Ilcon International School, Mr. Sanjay Yadav, all academic heads, all sports teachers, all teachers, and my dear students, आप सभी को सातवें सेवेंथ इंटरनेशनल योग डे की ढेर सारी शुभकामनाएं. आपने अभी जो प्रोग्राम रखा बहुत ही अच्छा, बहुत सुंदर, बिल्कुल वेल मेंटेन्ड, बहुत ही अच्छा लगा. क्योंकि मैं भी Ilcon परिवार का सदस्य हूं और आपने मुझे इस परिवार के साथ एक बार फिर जोड़ा, यही तो योग है. आपका दिल से आभार. आने वाले 15 मिनट मैं लगभग आपके साथ रहूंगा, तो मैं आपसे एक निवेदन करूंगा कि अब हम जो योग कक्षा शुरू करने वाले हैं उससे पूर्व जो 15 मिनट जो योग अभ्यास कराऊंगा उसको आप बहुत ध्यान से सुने और उसे जीवन में उतारने का प्रयास करें. क्योंकि योग एक ऐसी कला है जिसको हम जीवन में उतार लें तभी हम रोगों से दूर रह सकते हैं, रोग मुक्त हो सकते हैं. और जब रोग मुक्त भारत होगा, योग युक्त भारत होगा, तभी हम देश को एक उच्चतम शिखर पर लेकर जा सकेंगे. ऐसी सुंदर भारत की हमने कल्पना करनी है. तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट यह है, सभी बच्चों से, सभी टीचर से, जो भी मुझे सुन रहे हैं, थोड़ी देर के लिए अगर आप मैट पे बैठे हैं या चेयर पे बैठे हैं, आंखें बंद कर लें. आंखें बंद करके कुछ सुने, ध्यान लगाने का प्रयास करें. कम से कम 3 बार लंबे गहरे श्वास लें. इनहेल, लंबा गहरा श्वास लें. एक्सहेल, अगेन इनहेल, एक्सहेल, डीप एक्सहेल, अगेन इनहेल, एक्सहेल. आंखें बंद करके रखें. जब तक नेक्स्ट आपके पास आदेश नहीं आता तब तक आप आंखें बंद करके अपने ईश्वर की आराधना करें. मंत्र गुरु, विद्या गुरु, माता पिता, गुरुचार, कुल पूज्य पुरोहित, ज्येष्ठ बंधु, षट गुरु, ये 6 प्रकार के गुरु बताए गए हैं. मंत्र गुरु जो मंत्रों का रहस्य बता दे, विद्या गुरु यानी कि आप जो बच्चों को अच्छा अच्छा ज्ञान, मॉरल वैल्यूज देते हैं, मंत्र गुरु, विद्या गुरु, माता पिता गुरुचार आपके पेरेंट्स, कुल पूज्य पुरोहित कुल के पूजनीय पुरोहित, और ज्येष्ठ बंधु जो आपसे बड़े हैं उनका आदर नमस्कार. हर श्वास के साथ अपने इष्ट को नमन करें. हर प्रश्वास के साथ, एक्सहेल के साथ अपने इष्ट को नमन करें. अपने हृदय की हर धड़कन को सुनते रहें. ईश्वर से धन्यवाद कहें जिसने इतनी सुंदर रचना बनाई. ईश्वर को धन्यवाद कहें जिन्हें आपको शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने का एक मार्ग दिखाया. योग जो कि प्राचीनतम विद्या है और हमारे ही ऋषि मुनियों की देन है. योग का अभ्यास कैसे किया जाए, योग है क्या, बहुत अच्छा लगा आपने बताया. योग और योगा, युजिर योगे युजिर संयमने युजिर समाधो, अर्थात युजिर मीन्स जोड़ना. जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं
आपको समझा रहा हूं, हम दोनों का मिलन योग है, जीवात्मा और परमात्मा का मिलन योग है, लेकिन हम जब आपस में बात करें सबसे बड़ा योग यही है। तो योग करने से पूर्व हमें इन बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए कि हम सुबह खाली पेट, सुबह का टाइम बहुत अच्छा होता है, खाली पेट इसका अभ्यास करें। अगर स्नान इत्यादि हमने कर लिया है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसके बाद इसका अभ्यास करें और चिंताओं से मुक्त होकर, किसी भी प्रकार की कोई चिंता नहीं। अक्सर क्या होता है, हम जो अच्छे अच्छे थॉट्स होते हैं उसको पेन ड्राइव में प्रिजर्व करके रख लेते हैं और जो बुरी यादें होती हैं अपने मन मस्तिष्क में संभाल कर रखते हैं। होना क्या चाहिए, जो मन मस्तिष्क में आपके अच्छी अच्छी यादें होनी चाहिए और पेन ड्राइव में डाल दीजिए, क्योंकि वो तो कई कई सालों तक पेन ड्राइव यूज नहीं होता। तो अपना जो पेन ड्राइव है, आपके जो हार्ड डिस्क है, उसमें हमने क्या रखना है, अच्छी अच्छी यादें। तो अच्छी अच्छी बातें अगर हम उसमें प्रिजर्व करके रखेंगे तो हमारे अंदर क्या होगा, हमारा मन शांत होगा, हमारा शरीर स्वस्थ होगा। तो कहते हैं लघुत्वम आरोग्यम मलोलुपत्वम वर्णः प्रसादः स्वर्गश्रेष्ठत्वम च। अर्थात योग का जब हम अभ्यास करेंगे तो क्या होगा, लघुत्वम आरोग्यम, शरीर बिल्कुल हल्का हो जाएगा, आरोग्य अर्थात किसी भी प्रकार का रोग नहीं होगा। मलोलुपत्वम वर्णः प्रसादः स्वर्गश्रेष्ठत्वम च, आपका वर्ण बिल्कुल सुंदर हो जाएगा, मल मूत्र की अल्पता होगी। गंधा शुभो मूत्र पुरीष्मल्पम योगा प्रवृत्ति प्रथम वदंती। अर्थात पहली ये लक्षण पहले यही है कि जब आप योग का अभ्यास करते हैं, आसनों का अभ्यास करते हैं, तो हमारा शरीर सुदृढ़ होता है, बहुत ही अच्छा हो जाता है, निर्मल हो जाता है। न तस्य रोगो, किसी प्रकार का रोग नहीं रहता, न जरा बुढ़ापा नहीं आता, न दुखम किसी प्रकार का भी दुख, आदि दैविक आदि दैहिक आदि भौतिक किसी प्रकार का भी कोई दुख नहीं आता, न जरा न दुखम प्राप्तस्य योग अग्नि शरीर। जब हम योग की अग्नि में अपने शरीर को तपा देते हैं तब जाके हमारा शरीर निखर कर आता है। जैसे आप विद्या का अर्जन करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो आप पढ़ाई करने के बाद एक एक्सपेक्टेशन होती है कि हमारा रिजल्ट अच्छा आएगा, रिजल्ट कैसा आएगा ये आप इसका निर्धारण नहीं कर सकते क्योंकि वो तो टीचर के हाथ में है। तो क्या है, तप गर्भ में सर्वस्व है, तप के बिना कुछ भी नहीं, तपता तरणी तप मय तथा तप पर ये टिकी मही, माया तपस्वी वीर को है स्वप्न में तकती नहीं। तो तप क्या है कि अपने आप को तैयार करना, कैसे, योग के अभ्यास के द्वारा। तो आज हम योग का अभ्यास कैसा करने वाले हैं इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा। अभी आपने देखा कि कोरोना काल से हम निकल कर आ गए हैं, अभी कोरोना गया नहीं है लेकिन निकल कर आ गए। निकलने के बाद पोस्ट कोविड इफेक्ट्स लोगों के अंदर बहुत ज्यादा है, हो सकता है कि आपके भी कोई प्रियजन हो उस पीड़ा से निकल कर आ गए लेकिन उसको कोप अप नहीं कर पा रहे। तो मेरा थोड़ा सा अभ्यास उसके लिए होगा और कुछ अभ्यास अलग से होगा। आप अगर नहीं भी कर पाए आप सीख लें, मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि आप उसे बहुत आराम से। योग का या आसनों का अर्थ ये नहीं है कि बहुत टफ पोस्चर्स, कई बच्चे ऐसे होते हैं कि बॉडी गॉड गिफ्टेड इतनी फ्लेक्सिबल होती है कि वो बॉडी को बिल्कुल आगे पीछे तरोड़ अपना मोल्ड कर लेते हैं। उसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ वही योग का अभ्यास कर सकते हैं, वही आसनों का अभ्यास कर सकते हैं। हर कोई व्यक्ति योगा अभ्यास कर सकता है, हर कोई व्यक्ति आसनों का अभ्यास कर सकता है। आसन को ऐसा करें कि वो आसान हो जाए, जब आसान हो जाएगा तभी हम उसका आनंद उठा सकते हैं, क्योंकि आनंद की अनुभूति जब तक नहीं होगी तब तक वो योग नहीं है, तब तक वो आसन नहीं है। क्योंकि महर्षि पतंजलि ने स्वयं कह दिया, स्थिर सुखम आसनम, जहां पर स्थिरता है सुख की अनुभूति है वही आसन है, जहां पर सुख की अनुभूति नहीं है वो आसन नहीं हो सकता। तो बहुत अच्छा लगा आप सभी से मिलकर। अब हम योग का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले आप जो श्वास और प्रश्वास यानी इनहेल और एक्सहेल पर मुख्य रूप से कंसंट्रेट करें, क्योंकि आसनों में सबसे बड़ी चीज क्या होती है, इनहेल और एक्सहेल। आपका इनहेल और एक्सहेल में क्या देखना है, आपने जो आपने इनहेल किया है उसका एक्सहेल डबल होना चाहिए। एक्सहेल क्या होना चाहिए,
डबल होना चाहिए। जैसे आपने 5 क्लैप्स में इनहेल किया तो कोशिश ये करें कि 10 क्लैप्स में आप एक्सहेल करें। जब आप 10 क्लैप्स में एक्सहेल करेंगे तो जब दोबारा से आप इनहेल करेंगे अपने आप ही आपका इनहेल का ड्यूरेशन बढ़ जाएगा। तो हमने प्रयास क्या करना है, हर आसनों का अभ्यास करते समय इनहेल और एक्सहेल के ऊपर कंसंट्रेट करना है, क्योंकि इनहेल और एक्सहेल क्या है, आपकी प्राण शक्ति है, आपकी स्ट्रेंथ है। क्योंकि शास्त्रों में कहते हैं जो जो होवे प्राणवश क्यों त्यों मनवश होए। जैसे ऐसे आप अपने प्राणों को वश में करते हैं क्यों त्यों मन वश होए, आपका मन उस तरह से वश में आ जाता है। क्यों जो जो मन वश होए विषय जाए सब खोए। और जब आप मन को अपने कंट्रोल में रख लेते हैं, कंट्रोल में कर लेते हैं, तो उससे क्या होता है, जो आपका माइंड डाइवर्ट होता है वो माइंड डाइवर्ट नहीं होता। तो हमारे बच्चों को क्या चाहिए कि जब हम पढ़ रहे हैं तो हमारा माइंड डाइवर्ट ना हो, जब हम पढ़ रहे हैं तो हमारा ध्यान वहीं पर हो जो हम चीज पढ़ रहे हैं। जब आपकी क्लास में आपके टीचर आपके सर आपको पढ़ा रहे हैं, आपका ध्यान आपकी बुक पर होना चाहिए, आपकी नोटबुक पर नहीं। जिसका ध्यान नोटबुक पर होगा वो पढ़ नहीं पाएगा, जिसका ध्यान टीचर के ऊपर जो खुली किताब है बुक है आपकी टीचर उस पर अगर अपने ध्यान को केंद्रित करके आप पढ़ेंगे तो मैं आपको ये बता सकता हूँ और दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपका रिजल्ट 100% आपकी फेवर में होगा। क्योंकि गुरु और शिष्य का आपस में बॉन्डिंग, आपस में कोऑर्डिनेशन बहुत स्ट्रांग हो गया। तो शुरू करते हैं आज का योग अभ्यास। पहले कुछ अभ्यास मैं आपको खड़े होकर दिखाऊंगा, बहुत सिंपल साधारण, आप मेरे साथ कर सकते हैं, आप करना चाहें तो। शुरू करते हैं आज का कुछ सरल अभ्यास। सबसे पहले दोनों हाथों को सामने लेके आए, अब इनहेल करते हुए धीरे धीरे चेस्ट को एक्सपेंड करेंगे। इनहेल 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 रिटेन देन एक्सहेल। मैंने जैसे आपको बताया कि डबल एक्सहेल होना चाहिए बिल्कुल स्लोली, ये एक्सहेल मैं आपको सिर्फ 2 टाइम्स करके दिखाऊंगा, आप कम से कम 10 बार इसका अभ्यास करें। अगेन इनहेल एक्सहेल, इसमें चेस्ट एक्सपेंड हो रही है, आपके लंग्स को मैक्सिमम ऑक्सीजन मिल पा रही है। जो कोविड के पेशेंट थे उनको मैक्सिमम इफेक्ट कहां हुआ, लंग्स पर, तो उनको जो इनहेल और एक्सहेल में बहुत दिक्कत आई। तो अब पोस्ट कोविड में भी प्रॉब्लम यही है, उनको थोड़ा सा फिजिकल वर्क चाहिए और मैक्सिमम इनहेल और एक्सहेल यानी ब्रीदिंग की एक्सरसाइज के साथ उनको अभ्यास करना चाहिए। ये नंबर 1 एक्सरसाइज आपने देखी, यौगिक सूक्ष्म व्यायाम जिसे बोलते हैं, जो कि शरीर के सूक्ष्म अति सूक्ष्म छोटे छोटे पार्टिकल्स के ऊपर इफेक्ट डालता है। जहां पर आपके ब्रीदिंग पहुंच जाएगी वहां तक बॉडी के पार्ट पर ये इफेक्ट डालेगा। तो सेकंड एक्सरसाइज दोनों हाथ यहां पर रखेंगे, इनहेल करके दोनों हाथों को ऊपर की ओर लेके जाएंगे, मैक्सिमम चेस्ट को एक्सपेंड करेंगे। आपके यहां से बैक से पीछे नहीं जाना है, ओनली एक्सपेंड योर चेस्ट, अपने वक्ष तल को अपने चेस्ट को एक्सपेंड करना है। अगेन देखें आप, इनहेल मैं अभी सांस ले रहा हूं, ये लिया, देन एक्सहेल बिल्कुल स्लोली एक्सहेल। आपको करने में टाइम लग सकता है, जो कहते हैं ना धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे 100 गड़ा ऋतु आए फल होए। तो आपको धीरे धीरे अभ्यास करना है, जब आप धीरे धीरे अभ्यास करेंगे तो आपको निश्चित समय में उसका फल उसके बेनिफिट्स जरूर मिलेंगे। तो थर्ड आपने सेकंड एक्सरसाइज या सेकंड यौगिक सूक्ष्म व्यायाम क्या देखा, आपने सांस लेके धीरे धीरे दोनों हाथों को ऊपर की ओर उठाया, सांस छोड़ते छोड़ते धीरे धीरे सांस छोड़ते हुए हाथ को नीचे की ओर लेके आए। और अब थर्ड एक्सरसाइज मैं आपको बता रहा हूं वो रेगुलर आपको कैसे करनी है, त्रिकोण आसन। आपका जो आयुष विभाग का प्रोटोकॉल है उस प्रोटोकॉल के अंतर्गत 2 आसन है, वो भी आपके कोविड पोस्ट कोविड से रिलेटेड है।
नंबर वन आसन है त्रिकोण आसन। त्रिकोण आसन करने के लिए पैरों में 1 से 1.5 फीट का अंतर दे दें, अपनी हाइट के अकॉर्डिंगली आप उसको बढ़ा भी सकते हैं। देन बस रेज योर राइट हैंड अप, इनहेल एक्सहेल, सांस निकालते हुए आप अपनी कमर से यहां से जाना है। लोग क्या करते हैं वो ये दिखाने के लिए कि मैं बहुत अच्छा बेंड कर सकता हूं, तो वो क्या करेगा, ये गलत हो गया। आपने ऐसे नहीं करना है, आपकी कमर ये है, वेस्ट ये है, आपने कमर से ऐसे जाना है, आगे से नहीं जाना। मैक्सिमम यही गलती होती है। जब आपने राइट टू लेफ्ट गए, देन एक बारी आप क्या करना है, अगेन इनहेल एक्सहेल, दूसरा हाथ कान के साथ लगा हुआ है, अगेन इनहेल एक्सहेल। अब जब मैं इधर को गया, जितनी टाइम के लिए, जितने समय के लिए, उतना ही समय के लिए इधर को आया। कहने का मतलब क्या है, हर एक आसन का काउंटर पोज होता है। अगर आपने 10 काउंट्स तक बैक को इधर को लेकर गए, 10 काउंट्स तक आपने इधर भी लाना है। अगर 3 times आपने इस तरफ से किया है तो 3 times आप यहां से भी करेंगे। नेक्स्ट इज वृक्षासन। एक वृक्षासन होता है, इसको बोलते हैं हैंड स्टैंड, हाथों के ऊपर उठाते हैं, वो नहीं करेंगे क्योंकि टफ पोस्चर्स है, सभी नहीं कर सकते, यहाँ प्रेजेंटेशन नहीं है। मैं ये चाहता हूं कि आप सब वो चीज कर सकें। कंसंट्रेशन पावर इंक्रीज होती है इस आसन के अभ्यास से। इसमें करना क्या है, अपने आपने राइट फुट स्ट्रेट, लेफ्ट फुट को आपने अपने यहाँ थाई के पास रख लेना है, ठीक है। उसके बाद दोनों हाथों को मिला लेना है, वापस दोनों तरफ से इसका अभ्यास करना है। अब दूसरे पैर से भी करेंगे, बराबर रेशो में आपने इसका अभ्यास करना है। मैंने इसमें ब्रीदिंग की कोई बात नहीं करी, इसमें क्या है, क्योंकि इसमें हमने ना लेफ्ट या ना राइट, ना फ्रंट बेंडिंग करी, ना बैक बेंडिंग करी, तो इस समय स्ट्रेट खड़े हैं, तो इसमें ब्रीदिंग कैसी होनी चाहिए, ब्रीदिंग नॉर्मल होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए, ब्रीदिंग नॉर्मल होनी चाहिए। मैंने अभी आपका जो शो देखा था उसमें सूर्य नमस्कार देखा, सूर्य नमस्कार में मोस्टली फ्रंट बेंडिंग और बैक बेंडिंग पोस्चर्स है, साइड ट्विस्टिंग पोस्चर्स नहीं है। तो उसमें क्या है, जितने भी फ्रंट बेंडिंग पोस्चर्स है उसमें हम एक्सहेल करते हैं, जितने भी बैक बेंडिंग पोस्चर्स है उसमें हम इनहेल करते हैं। अब मैं एक पोस्चर और आपको बता रहा हूं, वो भी बहुत अच्छा है, उसको कहते हैं कटी चक्रासन। दैट इज गुड फॉर योर बैक, कमर के लिए, आपके पोस्ट कोविड के लिए, डायबिटीज के पेशेंट्स के लिए, हर कोई इसका अभ्यास कर सकता है। इसमें ऐसा कहीं नहीं है कि किसी को बैक है क्या, या ब्लड प्रेशर हाई रहता है, वो नहीं कर सकता। मैंने अभी तक जो भी चीज आपको बताई उसमें सभी ये चीजें बताई हैं कि जो हर कोई कर सकता है। तो कटी चक्रासन कैसे, दोनों हाथों को यहां सामने लेके आए, अब धीरे धीरे सांस लेते हुए लेफ्ट साइड में ट्विस्ट करें जितना जा सकते हैं। लेफ्ट साइड में गए तो लेफ्ट हैंड को देखें, यहां पर एक्सहेल कर दें, अगेन स्टार्ट इनहेलिंग, अपने सांस धीरे धीरे लेते हुए राइट साइड में जाएं, अब राइट हैंड को देखें, यहां एक्सहेल कर दें, अगेन इनहेल, रिलैक्स। जैसे मैंने आपको बताया था, मैं लेफ्ट साइड में गया फिर राइट साइड में गया, मींस एक राउंड कंप्लीट हो गया। दैट इज काउंटर पोज। हर आसन के साथ हमें काउंटर पोज जरूर करना है। वैसे तो कहते हैं आसनानी समस्तानी यावंतो जीव जंतवा, अर्थात जितने जीव जंतु हैं सभी के नाम पर 84 lakhs आसन है। हम इतने सारे आसनों का अभ्यास तो एक साथ कर भी नहीं सकते, हम थोड़े से आसनों का अभ्यास कर सकते हैं, क्योंकि आज विश्व योग दिवस है तो हमने कुछ आसन चुने, उनमें से कुछ आसन आपको स्टैंडिंग में कराए, ऐसी कुछ आसन बैठकर होते हैं, आप लोग अपनी क्लास में करते होंगे, और कुछ आसन लेटकर होते हैं। मैं बैठकर आपको 2 आसन और बताऊंगा जो कि अपनी रेगुलर, अपनी एक्सरसाइज के साथ, अपनी रेगुलर रूटीन के साथ आप उसको जोड़ लें। नंबर 1 इज वज्रासन, आपने किया होगा। वज्रासन जो है डाइजेशन पावर के लिए बहुत अच्छा होता है, जिनको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है, कहते हैं इस आसन के अभ्यास से जठराग्नि प्रदीप्त हो जाती है। जठराग्नि मीन्स आपकी जो
हीट वाला पार्ट है, आपका पेट वाला भाग है, जिनको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होती है, हाइपर एसिडिटी, एसिडिटी बनती है, खाना पचता नहीं है, डकार मारते रहते हैं सवेरे शाम तक, उनका खाना पच जाए उसके लिए, और कभी भी कर सकते हैं, जो वज्रासन है खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं, इतना बढ़िया अभ्यास है ये। तो कहने का मतलब ये, जब भी आप वज्रासन का अभ्यास करें, 2 मिनट 3 मिनट स्टार्टिंग में आप कुछ सेकंड तक करिए, क्योंकि आप काफी देर तक बैठेंगे तो घुटनों में दर्द हो सकता है, लेकिन लेकिन जिनको जॉइंट्स पेन की प्रॉब्लम होती है, जिनके घुटनों में दर्द होता है, कृपया वो वज्रासन का अभ्यास ना करें। तो वज्रासन का अभ्यास करने के लिए क्या करते हैं, आप मुझे देख लें, इसमें करना क्या है, मेरे अभी दोनों पैर सामने की ओर है, मैं बारी बारी से एक एक पैर को मोड़ के पीछे की ओर लेके जा रहा हूं, ये मैंने राइट फुट पीछे किया, अब अपना लेफ्ट फुट पीछे ले आया, अब हील सपाट टोस आपस में मिले हुए हैं, हील सपाट मीन्स जो आपकी एड़िया फैली हुई उसके ऊपर मैं आराम से बैठ गया, ये वज्रासन है। तो वज्रासन में आप बहुत सारे आसन, वज्रासन में मंडूकासन, कूर्मासन, लेकिन हम आपको बता रहे नहीं है क्योंकि हमारे पास टाइम की भी लिमिटेशंस हैं, कभी कोविड जल्दी खत्म हो ईश्वर से हम आराधना करेंगे, प्रार्थना करेंगे, आपके साथ स्कूल में मिलने का मौका मिलेगा तो हम आपको हर मैक्सिमम आसनों के बारे में बता सकते हैं। वैसे आपके हमारे एल्कॉन स्कूलों में बहुत अच्छे योग शिक्षक हैं, मैं जानता हूं, क्योंकि मैंने एल्कॉन पब्लिक स्कूल में लगभग 31 ईयर्स जॉब किए, ठीक है, तो 31 साल 6 महीने मैंने वहां जॉब किए, मुझे पता है बहुत ही अच्छा स्कूल है एल्कॉन, एल्कॉन इंटरनेशनल बहुत ही नंबर 1 स्कूल है, तो इसलिए आपका सौभाग्य है, आपके पेरेंट्स का भी सौभाग्य है, आपको इतना अच्छा स्कूल मिला, आपके स्कूल में टीचर्स बहुत अच्छे हैं, बहुत अफेक्शनेट, बहुत प्यार करते हैं बच्चों को, मैंने देखा। तो अब जो मैं नेक्स्ट आसन बता रहा हूं, मैं गौमुख आसन का अभ्यास करा रहा हूं, गौमुख आसन अस्थमा के पेशेंट्स के लिए अच्छा होता है, लंग्स की जिन्हें प्रॉब्लम होती है उनके लिए अच्छा होता है, इसी में बैठ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपने क्या करना है, राइट हैंड को पीछे लेके जाना है और लेफ्ट हैंड को पीछे से पकड़ लेना है, आपको मैं पीछे दिखाया तो आपका लॉक कैसे लगता है ये देख लीजिए, पीछे कैसे मैंने पकड़ा हुआ है इस तरह से, और जितना खींच सकते हैं उतना पर खींच के रखिए। तो आपने जैसे अभी राइट हैंड ऊपर की ओर गया है, वैसे ही आप लेफ्ट हैंड ऊपर की ओर लेके जाएंगे, ठीक है। तो लास्ट मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं, आप लोगों ने किया भी होगा और बहुत ही लाभप्रद है, अनुलोम विलोम प्राणायाम या नाड़ी शोधन प्राणायाम। अनुलोम विलोम प्राणायाम क्या होता है, इसमें लेफ्ट नोस्ट्रल से इनहेल करते हैं और राइट से एक्सहेल करते हैं, राइट से इनहेल करते हैं और लेफ्ट से एक्सहेल करते हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम लेफ्ट नोस्ट्रल। तो करना क्या है, आप अपनी मुद्रा बना लीजिए हाथ की, नाक की, अपने लेफ्ट नोस्ट्रल से दोनों हाथ जैसे अंजलि मुद्रा में रखा, लेफ्ट नोस्ट्रल से स्लोली इनहेल, मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि एक्सहेल हमारा डबल होना चाहिए, तो हमने लेफ्ट से इनहेल किया बट राइट से एक्सहेल किया, स्लोली इनहेल थ्रू राइट नोस्ट्रल बट लेफ्ट से एक्सहेल कर दिया, इस प्रकार हमारा एक राउंड कंप्लीट हो गया। आप अपनी इच्छा अनुसार, अपनी शक्ति के अनुसार इसको कम से कम 5 से 10 बार अभ्यास कर सकते हैं। तो आज आपने ये देखा कि हम शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए किस भी प्रकार का अभ्यास कर सकते हैं। तो अंत में आपको मैं एक ही चीज कहूंगा कि सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्य दुख भाग भवेत्। अर्थात सर्वे भवन्तु सुखिना, सभी सुखी हो, हमारा पूरा राष्ट्र सुखी हो, उससे जब राष्ट्र सुखी होगा तो सब कुछ अच्छा ही होगा। सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया, सभी निरोगी हो, सभी मंगलकारी हो और किसी के ऊपर भी किसी भी प्रकार का कोई दुख ना हो। इसी के साथ मैं आप सभी को एक बार फिर से अंतर्राष्ट्रीय 7वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की
ढेरों ढेरों शुभकामनाएं देता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आपने जो मुझे आमंत्रित किया। थैंक यू सर फॉर एनलाइटनिंग अस विद योर वर्ड्स ऑफ विजडम। लीडरशिप भारत, योग युक्त भारत, सबसे आगे हमारा भारत, यह जो मंत्र आपने हमें दिया है इसको हम अपने जीवन में उतारने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद। लेट मी टेक दिस अपॉर्चुनिटी। आप सब बच्चों को जान के खुशी होगी कि और मुझे ज्यादा खुशी हो रही है, जिस समय आयुष्मान पब्लिक में मैं सेवा कर रही थी तो योग का पहला ABC पहला क ख ग हमने सबने जोशी सर से सीखा और योग के प्रति इतना रुझान था ही नहीं उस समय। तो सोचते थे ठीक है जैसे सब टीचर्स कराते हैं ये सब होता है, लेकिन एक स्पोर्ट्स डे में सर ने शायद 500-600 बच्चों को एक साथ सूर्य नमस्कार के लिए उतारा और वो अद्भुत नज़ारा ऐसा था जो कि हम कभी भूल ही नहीं पाए। और सूर्य नमस्कार की ग्रेसफुल जितने भी पॉस्चर्स होते हैं, ओम की ध्वनि, उस समय सभागार में बैठे हुए उस ग्राउंड में बैठे हुए हजारों लोग इतने शांत थे जैसे मानो कोई बड़ी ही बहुत ही खूबसूरत बहुत ही सुंदर एक ऐसी दिव्य चीज़ देख रहे हों जिन्होंने पहले देखी ना हो। तो वहाँ से पहली बार योग के लिए शौक शुरू हुआ और धीरे धीरे जितनी बार मुलाकात होती थी, रुचि सर सीनियर स्कूल में थे और मैं प्री प्राइमरी में पढ़ाती थी, तो सर से हमेशा आते जाते थोड़ा थोड़ा पूछते पूछते थोड़ा थोड़ा सीखने को मिला और फिर सर ने इंटरेस्ट देख करके हमें और भी बताना शुरू किया, आसन बताने शुरू किए और बारीकियाँ बतानी शुरू की। जैसे आज सर ने बताया कि सिर्फ ये देख करके किसी CD से आप नहीं सीख पाएंगे मैम, उस समय CDs चलती थी, और इनकी बारीकियाँ ये जो है इनको समझिए और उसके हिसाब से करिए। तो सर आपने कितने ही 30 सालों में कितने ही छात्र होंगे असंख्य जिनके जीवन में ये प्रेम योग के लिए लाया है और आज के समय में पूरा विश्व भारत की तरफ क्यों देख रहा है, क्योंकि भारत के पास योग का जो खजाना है वो सबके साथ बांट रहे हैं। और आज के दिन में 2014 में जैसे बच्चों ने बताया जो प्रपोजल रखा गया कि इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाए, एवरीवेयर इन द कंट्री इट इज़ बीइंग सेलिब्रेटेड एंड आई एम सो फॉर्चुनेट फॉर मी इट इज़ सीइंग माय टीचर ऑन द स्क्रीन। सो आई एम फीलिंग सो हैप्पी एंड सो ग्लैड बिकॉज आई स्टार्टेड लर्निंग योग एग्जैक्टली व्हेन यू स्टार्टेड एक्सप्लेनिंग एंड टुडे आई थिंक अगेन यू डेमोंस्ट्रेटेड, आपने बिल्कुल बताया कि इसमें एक्सहेल और इनहेल की टेक्निक्स क्या हैं, क्योंकि शायद कई बार हम कैरिड अवे हो जाते हैं, हम सोचते हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं और फिर क्या होता है हमें लगता है पता नहीं चलता कि उसका हमें फ़ायदा क्यों नहीं मिल रहा। लेकिन योग से बच्चों आपको मैं सिर्फ दो चीज़ कंपैरिजन तो किसी चीज़ में नहीं है, लेकिन आप जिम जाते हैं तो आप बॉडी बना लेंगे, बाइसेप्स बना लेंगे, ट्राइसेप्स बना लेंगे, सिक्स पैक एब्स भी बना लेंगे और हमारी जो बालाएँ हैं छात्राएँ हैं बहुत सुंदर फिगर बना लेंगे, मगर आपके जीवन में खुशी शारीरिक सौंदर्य से नहीं आती, मन के सौंदर्य से आती है। और ये मन का सौंदर्य जो है आपको योग देगा। ये आपको किसी ईयर प्लग्स डाल करके फास्ट म्यूजिक में एरोबिक्स करने भी नहीं आ सकता, ये योग करने में जो सभी बताया कि जुड़ना हो जाता है, एकाग्रता आ जाती है, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाती है और जीवन जीने का तरीका आता है, दिलों से दूसरों को ब्लेस करने की और दूसरों के लिए मंगल कामना करने की जो क्षमता आती है वो आपको कोई और विधा नहीं दे सकती। तो सर आपके यहाँ आने से जो हम कृतार्थ हुए हैं, आज का हमारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस बिल्कुल सार्थक हो गया है। तो आपको कैसा लगा सर से सीख करके बताइए, हमारे नमित और शुभम जी बताएंगे जो हमारे आज के सूत्रधार हैं। बहुत अच्छा तो क्या बच्चों ने बहुत अच्छा कंपेयरिंग, मेरे को ये तो सबसे बड़ा काम होता है, बहुत मुश्किल काम होता है ये हमारे जो बच्चों ने किया शिक्षक इनके लिए जी नमित देखिए बच्चों के लिए बहुत, तीन बच्चे थे ना जी, तीन स्टूडेंट्स थे ना और हमेशा हमारी लड़कियां बोल हमेशा तीर ले जाती हैं आगे बाजी मार जाती, तो इस बार प्रीति मैम ने सोचा कि इस बार हमने लड़कों को भी खड़ा करना है। नहीं,
अच्छा किया, ये तो बहुत अच्छा प्रयास है क्योंकि बॉयज को मौका नहीं मिलता है, मैंने हर जगह पे देखा है गर्ल्स को अपना अपनी आप ही जगह ढूंढ लेती है। जी जी जी, वो कुछ कुछ कुदरती ऐसा है कि शायद हमें अपने आप को एक्सप्रेस करके ज्यादा खुशी मिलती है इसलिए। तो शुभम आप बताएं आपकी लर्निंग क्या है आज बताएं, और फिर हम इसके लिए मोनिका जी को आमंत्रित करेंगे कि धन्यवाद ज्ञापन भी जरूर दें हमारे अतिथि को। और स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने तो कमाल किया है इस बार हमारे साथ में। दिलीप सर आपको ये जान के खुशी होगी कि प्रतिदिन 15 मिनट ये किसी ना किसी कक्षा में जाके पूरा इसी तरह से शारीरिक कैसे अपने बल को बढ़ाना है, मानसिक गति को बढ़ानी है, ये सब सिखाते हैं। तो बहुत अच्छी बात है। पहले आपसे सुनते हैं फिर हम मोनिका मैम को बुलाते हैं। मैम मुझे भी बहुत अच्छा लगा सीख के, मैम जो अलग अलग ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस थी मैम वो हर उस काम आती हैं। मैम जैसे अभी कोरोना का टाइम चल रहा है तो अभी लंग्स पे तो डायरेक्ट वो अटैक होता है कोरोना से, तो अगर हम अपने लंग्स को ब्रीदिंग एक्सरसाइज करके हर रोज सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग फिट रखेंगे तो शायद कोरोना भी हमसे दूर भाग जाएगा। क्या बात है, हमारे पास एक इंस्ट्रक्टर रेडी हो गया। बिल्कुल। तो सर ये मैं इसमें आपको एक चीज मैं और बता देता हूँ इसे बेटा। कहते हैं पोथी माही देख कर करे जो कोई योग, किताबें पढ़ पढ़ के योग करते हैं ना, पोथी माही देख कर करे जो कोई योग, तन छीजे सिद्धि न भवे आवे त्रिविधि रोग। तीन प्रकार रोग कौन से हैं आयुर्वेद में, वात पित्त कफ का सिद्धांत बोलते हैं, वायु विकार पित्त विकार और कफ। अगर आप बुक्स पढ़ पढ़ के, क्योंकि बुक्स में सारी चीजें नहीं आ सकती ना, इसलिए तो गुरु की इंपॉर्टेंस है। टीचर जो है उसकी मानता क्या है, आपके पेरेंट्स सबसे पहला गुरु है वो जो आपको उंगली पकड़े चलना सिखाता है, उसके बाद आप स्कूल में आ जाते हैं, बाद में जब टीचर बोलता है ए फॉर एप्पल तो जो घर के गुरु होते हैं वो ए फॉर और कुछ बोले आप नहीं मानते, आप कहते हैं ए फॉर एप्पल ही होता है, होता है ना सही। तो गुरु की तो महिमा ये है। और दूसरा क्योंकि आजकल कोविड का ये माहौल है उसमें ब्रीदिंग की जब भी आप एक्सरसाइज करें आप ओपन में करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है ठीक है, लेकिन जो आपकी हवा का प्रेशर है वो आपके फेस पे ऐसे नहीं आना चाहिए, पीछे से आए, क्योंकि अगर कोई इफेक्टिव वायरस भी होगा वो तो पीछे से आए क्यों निकल गया, अगर ऐसे हो रहा होगा तो आप ब्रीदिंग इनहेल करोगे ना, इनहेल के साथ कुछ भी जा सकता है अंदर। तो इसलिए जब भी एयर का फ्लो आ रहा है, क्योंकि आपको पता चल जाता है जब भी आप चलते हैं तो अगर आपके हवा आपके अगेंस्ट आ रही है या आपके फेवर में आ रही है तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। तो जब भी आप कोई भी ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें तो आपने पहले क्या देखना है, जो हवा है आपके बैक से आ रही है, आप हवा को ऐसे मत लीजिए ब्रीदिंग की एक्सरसाइज करते समय, ऐसे मत, आनंद बहुत आएगा जब हवा ऐसे मुंह पे आती, बहुत मजा आता है, लेकिन उसका फायदा नहीं है, तो उसमें डस्ट पार्टिकल ही बहुत तेजी से आते हैं, बैक से आएगी, जो चीज आपको अच्छी चाहिए वो आप ले लेंगे, जो चीज खराब है वो चले जाएगी। अच्छी चीज लेते रहो, इकट्ठी करते रहो और बुरी को फेंकते रहो, है ना। अच्छा सुनिए, अच्छा बोलिए, अच्छा खाइए, सब कुछ अच्छा ही अच्छा, फिर सब कुछ अच्छा होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मोनिका जी आपको आमंत्रित करते हैं, प्लीज गिव योर वोट ऑफ थैंक्स, धन्यवाद करें हमारे स्पेशल गेस्ट का, और मेरे लिए तो खास है क्योंकि हमारे शिक्षक रहे हैं जी। आपके साथ तो हमने बहुत आर्ट के, आप बहुत अच्छा क्या कहते हैं वीणा बजाते हैं, बहुत अच्छे गाते भी हैं, मैं तो हमें बहुत आनंद आता था, पूरे पूरे एनुअल डे हम तीन टीचर्स होते थे, एक गीता माथुर मैडम थी, एक स्मिता मैडम, एक हम, पूरे एनुअल डे के सारे प्रॉप्स हम तीन मिलके बना देते थे, ये इतना कोऑर्डिनेशन था, जब ये आ गए तो फिर भी हमने चलाया गीता, फिर गीता मैडम भी चले गए, फिर हम अकेले फंस गए। तो मेरा ये बड़ा सौभाग्य रहा है, मैं नर्सी प्रेप मैं सीनियर के साथ ज्यादा इतना मिक्सअप नहीं था, एलकॉन में रहते हुए सीनियर टीचर था, लेकिन मेरे जो बॉन्डिंग्स थी नर्सी प्रेप टीचर से बहुत अच्छी रही, आज ही मैं उनको बड़ा मिस करता हूँ, बहुत अच्छा है, स्टाफ तो सारा बहुत अच्छा है जी। जी मोनिका मैम थैंक यू सो मच, दिलीप सर आपके पास जितना ज्ञान है वो अभी हमें मिला ही नहीं है, वो हमारे को लेने के लिए अभी आप आप बहुत परेशान थे। नो सर आपकी कंफर्मेशन तो परेशानी दूर करती है, नहीं लेकिन आप बड़े परेशान थे, कैसे होगा क्या करना है, वो आप भागदौड़ बहुत कर रहे थे, स्पेशल थैंक्स टू मोनिका मैडम। हमारे हाँ जी जी आपका एक बार फिर आना
ये हमारे लिए बड़ी बात है क्योंकि आप हमारे इतने सीनियर हैं। मैं जब भी अल्कॉन पब्लिक में गई हूँ मुझे हमेशा आपका सपोर्ट मिला है, चाहे वो मेरा डे वन जॉइनिंग का हो चाहे आज हो। आज आप अल्कॉन पब्लिक छोड़ के चले गए हैं पर हमारा कॉन्टैक्ट हमेशा बना रहेगा। और स्पेशली जो आपने पोस्ट कोविड की चीज़ें बताई हैं, आगे हो सकता है हमें ऐसी और बहुत सारी जानकारियों की ज़रूरत पड़े तो जब लाइव होगा हम ज़रूर आपके पास। कहने की जरूरत ही नहीं है सीता राजी मैडम, आप कोई भी मुझे एक फोन कर दी, इतने बजे पहुंचना है पहुंच गए। थैंक यू, सारी अपॉइंटमेंट छोड़ के बहुत धन्यवाद। प्रिंसिपल सर का मैसेज आया है कि विशेष धन्यवाद आपको देने के लिए, डीओई से उनके पास कॉल आ रही थी इसलिए उन्हें जाना पड़ गया, नहीं तो उनका बहुत मन था पूरा रहने का। वो खुद सहज योग के प्रैक्टिशनर हैं और बच्चों को आज बताने वाले थे उसके बारे में, मगर मौका फिर आएगा हम तो फिर मिल पाएंगे। जैसे आपने कहा योग जुड़ाव की माध्यम है तो हमारा योग फिर से होगा, ऐसी उम्मीद करते हुए इस सभा को विराम देते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, सभी पेरेंट्स का, बच्चों का, टीचर्स का, जुशी सर का, नमित और शुभम का और एंटायर टीम, प्रीति मैम, सुमेधा जी, मोनिका मैम, धर्मेंद्र सर एंड लवी एंड तरनु, गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच सर।